टाइप का इमरजेंसी अलर्ट हाल फिलहाल में आपके फोन में आया होगा या फिर कुछ दिनों में आ सकता है, बट इससे घबरा मत जाना, आपका फोन कोई हैक वैक नहीं हो रहा। बेसिकली ये इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट और टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलकर सबके फोन पर अलर्ट भेजा जा रहा। ऐसा इसलिए किया जा रहा ताकि जब भी कोई डिजास्टर जैसा सिचुएशन हो लाइक भूकंप एंड फ्लड, तो उस पर्टिकुलर एरिया के लोगों को अलर्ट भेजकर सावधान किया जाए या फिर उस जगह को जितना जल्दी हो सके खाली किया जाए। तो अभी इसकी टेस्टिंग चल रही है कि ये सबके फोन में अच्छे से काम कर रहा है या नहीं, इसलिए ये आपके फोन में फिलहाल बार बार आ सकता है। बाय द वे, आपके फोन में ये अलर्ट अभी तक आया है या नहीं ये कमेंट करके बताना, और इस रील को अपने फैमिली फ्रेंड्स के लोगों के साथ जरूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी पता चले कि आखिर ये क्या चीज है। और ऐसी और भी काम की वीडियोस के लिए फॉलो बटन दबा देना।